ये है बावर बर्ड, जो मादा को इम्प्रेस करने के लिए दिन भर मेहनत करके खास तरह का घोंसला बनाता है और अलग अलग चीजें इकट्ठा करता है। ये रंग बिरंगे फूल, पत्तियां, चमकीले पत्थर, सीप और यहाँ तक कि प्लास्टिक भी जमा करता है। कुछ बावर बर्ड्स सिर्फ एक ही रंग की चीजें इकट्ठा करते हैं ताकि उनका डिजाइन और भी यूनिक लगे। इसके बाद ये टहनियों से एक मजबूत ढांचा तैयार करते हैं और उसे अंदर बाहर से बहुत बारीकी से सजाता है ताकि उसे देखकर मादा तुरंत आकर्षित हो जाए। और सच में इसे देखकर मादा तुरंत मिलन के लिए राजी हो जाती है। लेकिन मादा इस घोंसले में रहती नहीं है, वो अलग से अपना घोंसला बनाकर उसमें अंडे देती है।